मॉर्निंग बच्चों, आज अपन पढ़ेंगे साउंड ऑफ वोवेल्स ई। साउंड ऑफ वोवेल्स ई। इससे पहले वाली क्लासें अपनी कंप्लीट हो चुकी है, तो यहाँ पे ई का साउंड वाले वर्ड्स हैं वो डिस्कस करेंगे। ऐसे वर्ड्स जिनमें सफिक्स में क्या अटैच हो, इजी, जैसे बी इजी बैग, बी इजी बैग, के इजी केक, के इजी केक, एल इजी लेग, एल इजी लेग, पी इजी पैग, पी इजी पैग, आर इजी रैग, आर इजी रैग, बी ई डी बेड, बी ई डी बेड, एफ ई डी फेड, एफ ई डी फेड, एन ई डी नेड, एन ई डी नेड, आर ई डी रेड, आर ई डी रेड, टी ई डी टेड, टी ई डी टेड। तो ये दोनों तरह के जो साउंड्स हैं वो ई के साउंड्स हैं, ठीक है। उसमें इजी साउंड था और इसमें ईडी साउंड। देन वर्ड्स कौन से डिस्कस हो चुके हैं, बैग, केट, लेग, पेग, रेग। ऐसे ही बेड, हेड, नेड, रेड, टेड, ठीक है। तो अपन ने इसको पोएम के थ्रू अपन अंडरस्टैंड होते हैं, पोएम के थ्रू अपन इसको समझेंगे। टेड एंड नेड, नेड हैज ए बेड, नेड फीड टेड, ओके। नेक्स्ट, टेड हैज ए हैट एंड ए केक, हैट इज ऑन ए पेग, केक इज रेड। नेक्स्ट पेज पे अपन ई एन, जिन वर्ड्स के लास्ट में क्या अटैच है, ई एन, ठीक है। देन डी ई एन डैन, डी ई एन डैन, एच ई एन हैन, एच ई एन हैन, एम ई एन मैन, एम ई एन मैन, पी ई एन पेन, पी ई एन पेन, टी ई एन टैन, टी ई एन टैन, ठीक है बच्चों। तो आपको ऐसे ही सभी वर्ड्स हैं, उन वोवेल्स का अपने घर पे आपको ओरल करना है और इन जितने भी जो वर्ड्स हैं उनको साउंड करना है, कैसे इसका साउंड आ रहा है। जैसे जिनके वर्ड्स के एंड में क्या होगा, ई टी लगा हुआ है, ठीक है, ई टी अटैच है, तो जे ई टी जेट, जे ई टी जेट, एन ई टी नेट, एन ई टी नेट, पी ई टी पेट, पी ई टी पेट, एस ई टी सेट, एस ई टी सेट, डब्ल्यू ई टी वेट, डब्ल्यू ई टी वेट। तो अपन ने कौन कौन से वर्ड्स पढ़े हैं, डैन, हैन, मैन, पेन, टैन। और ई टी वाले वर्ड्स कौन से हैं, जेट, नेट, पेट, सेट, वेट। कौन से पढ़े हैं, जेट, नेट, पेट, सेट, वेट, ओके। तो इसको पोएम के थ्रू अपन फिर से स्टडी करते हैं। 10 men in a den, a man has a hand in the lap, okay. Next, a man sat in the jet, a wet pet in the net, a wet pet in the net। इसके बाद में इसके एक्सरसाइज यहाँ पे अपने को राइट करने, जिनके एंड में इजी लगा हुआ है, जिनके एंड में ईडी लगा हुआ है, जिनके एंड में ई एन लगा हुआ है, जिन वर्ड्स के एंड में ई टी लगा हुआ है, तो ठीक है। तो इनमें अपन बात करें ऐसे वर्ड्स कौन से जिनके एंड में क्या लगा हुआ है,
इजी, तो अपन लिख सकते हैं BEG बैग। और क्या लिख सकते हैं REG रेग। फिर ED, तो ऐसे ही BED बेड, RED रेड। ऐसे ही EN वाला साउंड किस में आएगा PEN पेन, HEN हैन। ET वाला साउंड JET जेट, WET वेट, WET वेट। ठीक है, तो ऐसे ही अपने को क्या करना है, घर पे आपको इसको फिलअप करना है। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, टिक द वर्ड ऑफ द सेम साउंड। जो 1 में 3 वर्ड्स हैं उनको सेम साउंड्स को आपको क्या करना है, टिक करना है। तो जैसे BED बैड, KEG, तो इसमें ईजी आ गया ना, तो अपने को लास्ट वर्ड पकड़ना है। इसमें लास्ट वर्ड में क्या अटैच है, ED है, तो ED ये डिफरेंट है, ईजी डिफरेंट है, तो ईजी KEG LEG, तो ये दोनों सेम है, इसलिए ये वर्ड को टिक करना है और ये को टिक करना है। सेकंड में देखते हैं SET सेट, FED फैट, WET वेट। तो देख रहे हो सेट, इसमें ET लगा हुआ है, इसमें ET लगा हुआ, तो मैं लिखूंगा SET सेट और WET वेट। इनमें क्या है, ET साउंड लगा हुआ है, सेम साउंड है। आगे देखो RED रेड, TED टेड, PEG पैग, तो इसमें G आ रहा है, इन दोनों में सेम है ED एंड ED, तो ये रेड एंड टेड। ये फोर्थ वाला देखते हैं PET पैट, HEN हैन, MEN मैन। तो दिख रहा है आपको, ऐसे ही साउंड सेम कौन सा हो रहा है, हैन एंड मैन। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लुक एट द पिक्चर्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स। ये पिक्चर्स दिख रहा है आपको, ठीक है, टेड एंड नेड, टेड एंड नेड, जो अपन ने पोएम पढ़ी थी ना पीछे, उससे आपको इन वर्ड्स को फाउंड करना है। फिर देखो किग इज रेड, केज इज रेड, टेन मैन, टेन मैन, वेट पैट, सेम साउंड है ना, वेट पैट। ठीक है, ऐसे ही आपको सारे साउंड्स का घर पे प्रोनाउंसिएशन करना है और इसको राइट भी करना है अपनी नोटबुक में। जिन बच्चों ने अभी तक बुक्स नहीं ली है वो बुक्स अवश्य रूप से परचेज कर लें। ठीक है, ओके। नेक्स्ट साउंड कौन सा अपने पास देखिए, नेक्स्ट है आई का साउंड। ठीक है, आई जिसमें सफिक्स में लगा हुआ होगा, तो यहाँ पे देखो IG, जिन वर्ड्स के एंडिंग में क्या लगा हुआ होगा, लास्ट में IG। देखो B अगर ऐड करते हैं BIG बेग, BIG बिग, FIG फिग, FIG फिग, JIG जिग, JIG जिग, MIG मिग, MIG मिग, WIG विग, WIG विग। ठीक है, नीचे देखो इन वर्ड्स में क्या लास्ट में क्या जुड़ा है, हाँ बताओ, दिख रहा है आपको, I और D दिख रहा है ना, I और D है, तो I और D जिससे इसमें DID डिड, DID डिड, HID हिट, HID हिट, KID किड, KID किड, LID लीड, LID लीड, MID मीड, MID मीड। ठीक है, नेक्स्ट में देखते हैं कौन कौन से वर्ड्स अपन डिस्कस करें। DIG बिग, FIG फिग, JIG जिग, MIG मिग, WIG विग।
ऐसे ही ID जो साउंड है, ठीक है, सफिक्स वाले जो वर्ड है, DID डीड, HID हीट, KID किड, LID लीड, MID मीट। अब इसको पोएम में अपन डिस्कस करते हैं। पोएम में कैसे आएगा देखो, ए बिग मिग, ए किड एंड ए रेड मिग, ए फिग एंड ए लाइट, ए बिग लेड हैज द लीड। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट में ऐसे वर्ड जिनमें लास्ट में क्या जुड़ा होगा, आई एंड टी, इट, जैसे BIT बीट, BIT बीट, HIT हिट, HIT हिट, KIT किट, KIT किट, PIT पीट, PIT पीट, SIT सीट, SIT सीट। ऐसे ही देखो जो साउंड आई वाले पढ़ रहे हैं अपन सारे, तो इनमें लास्ट में क्या जुड़ा रहेगा, इन, आई इन। देखिए कैसे करना है इसको, बी इसमें जुड़ा हुआ है, BIN बीन, BIN बीन, PIN पीन, PIN पीन, SIN सीन, SIN सीन, TIN टीन, TIN टीन। फिर देखो नेक्स्ट, TIN टीन, TIN टीन, TIN टीन, TIN टीन, WIN विन, WIN विन। ठीक है, तो इसके बाद में देखते हैं अपन ने जो लेटर्स पढ़े हैं उनसे इट वाले कौन से पढ़े हैं, BIT बीट, HIT हिट, KIT किट, PIT पीट, SIT सीट। ठीक है, ऐसे ही देखो EIN जो जुड़ा हुआ जो वर्ड्स हैं उसमें कौन से पढ़ सकते हैं, BIN बीन, PIN पीन, SIN सीन, TIN टीन, WIN विन। ठीक है, इसको अब अपन पोएम के थ्रू इसको स्टडी करेंगे, अंडरस्टैंड होंगे। देखो, सीट इन ए पीट, इट इज बैड टू हिट द टीन, ए पिन इन ए टीन बिन, इट इज दैट रेड बिन, ए पिन in a tin bin, it is the red bin। ओके, नेक्स्ट अब इसकी एक्सरसाइज देखते हैं। राइट टू वर्ड्स ऑफ द ईच साउंड, इनके साउंड जैसे अपने पहले किए हैं वैसे वैसे इनमें टू साउंड्स के अपने को वर्ड्स लिखने, जैसे जिनके लास्ट में IG लगा हुआ है, जैसे BIG बिग। ठीक है, फिर देखो MIG मिग। ठीक है, नेक्स्ट है DID डिड, KID किड, जिनमें लास्ट में IT जुड़ा हुआ है, HIT हिट, SIT सेट, लास्ट में इन जुड़ा हुआ है, BIN बीन, WIN विन। ठीक है, वापस से रिपीट करते हैं। BIG बिग, MIG मिग, BIG बिग, MIG मिग, DID डिड, KID किड, HIT हिट, SIT सीट, BIN बिन, WIN विन। जैसे अभी यहाँ पे क्या करना है अपने को, सेम साउंड वाले
जो वर्ड्स हैं उनको क्या करना है, चेक करना है, चेक मार्क लगाना है उस पर, टिक मार्क। ठीक है, देखिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं, BIG बिग, MIG मिग। ठीक है, यही सेम है। और ये HID लगा हुआ है ना, तो ये डिफरेंट है। यहाँ पे क्या होगा, ये और ये साउंड मिक्स सेम है, इसलिए ये और ये क्या है, सेम साउंड के वर्ड्स हैं। ठीक है, यहाँ देखिए नेक्स्ट SIN सिन, DID डीड, MID मीट, तो ये डिफर है ना, ये डिफर है। और ये क्या है, सिमिलर, ये सेम है, डीड एंड मीट। फिर नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में देखिए, BIT बीट, WIG वीट, PIT पीट, तो आपने को देख रहा है इट साउंड इसमें क्या है, कॉमन, बीट एंड पीट। ठीक है, ऐसे ही फोर्थ वाला देखिए, LID लीड, TIN टीन, WIN विन, तो दोनों में सेम, तीनों में सेम कौन सा है, एक तो ये है टीन और एक विन। जो सेम है उनको क्या करना है, चेक, क्या करना है, चेक मार्क लगाना है। इसके बाद आगे देखते हैं, आगे देखो यहाँ पे लुक एट द पिक्चर्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स। जो हमारे पास पिक्चर्स है, पीछे अपन ने पोएम पढ़ी थी ना, उसी में से अपने को फाइंड करना है। ठीक है, तो ए बिग मिग, तो अपन क्या लिख सकते हैं, ए बिग मिग, ए फिग एंड ए लीड, ए फिग एंड ए लीड। और नेक्स्ट में देखो, सिट इन ए पीट, सिट इन ए पीट, ए रेड बीन, ए रेड बीन। ठीक है, यहाँ इसकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। आई जो वोवल साउंड है उसकी एक्सरसाइज कंप्लीट।